First of all, I would like to sincerely thank each and every one of you for accepting our invitation for this legendary movie. That is why your services are equally important, and we
respect you. We thank you very much. Definitely, we want to thank the that way. Definitely, Rajashree has been doing a great job. And while talking to him, I told Parjata Sahab that I have grown up watching Rajashree production movies. And it may be true not only for me, rather it could be true for lot many people who are standing before me. So we will request you that please continue to make this kind of movies, the great inspiring movies, the movies about love and hope and expectations, and we are there to protect you people. Thank you very much. Thank you.
एनएसजी के महान शूरवीर, आप लोग हमारी इंस्पिरेशन हो, आप लोग से हम इंस्पायर होके अपनी ज़िंदगी में अपनी फील्ड में जो भी कुछ कर पाते हैं आपके मुकाबले में तो बिल्कुल कुछ नहीं है, मगर इस फिल्म में हमने बहुत कुछ किया। इस फिल्म में आपके बराबरी की तक हम पहुंच गए हैं, आप तो यंग हैं, हम थोड़ा ज़्यादा यंग हैं, और इसमें हमने ऊँचाइयाँ हासिल की हैं, आप ऊँचाइयों से खेलते हैं, ऊँचाइयों से जूझते हैं, मैंने बमन ने भी इसमें काफ़ी पहाड़ चढ़े हैं, और हमको लगा कि आप क्या करते होंगे, हमारे पास तो शूटिंग करने के बाद सांस लेने का वक्त भी होता था, कोई आके गर्म पानी भी पिला देता था, कोई कंधा भी दबा देता था, कोई गोली भी खिला देता था, और आप लोग जो हैं वो लगातार लगातार इस तरह का काम करते हैं, तो मेरा आपको प्रणाम, बहुत बहुत धन्यवाद। ये फिल्म फिल्म से ज़्यादा है हमारे लिए, ये मेरी 520वीं फिल्म थी, अब 532 तक पहुंच गया हूँ, पर ये मेरे लिए बहुत इम्पोर्टेंट फिल्म है, क्योंकि मेरा जन्म, फिल्मी जन्म मेरा राजश्री प्रोडक्शंस में हुआ है, और अजीत बाबू यहाँ हैं, अगली पीढ़ी के अवनीश जी यहाँ हैं। 1 जनवरी 1984 को सारांश की शूटिंग शुरू हुई थी, और ये मेरी 5वीं फिल्म है राजश्री के साथ, 4थी फिल्म है मेरी सूरज जी के साथ। सूरज जी अपने आप में एक बहुत ही अलग किस्म के डायरेक्टर, अलग किस्म के इंसान हैं, और ये फिल्म उन्होंने अपने कंफर्ट जोन से निकलकर बनाई है। शायद उनको पता था कि पिक्चर के रिलीज़ होने के बाद 10 दिन बाद उनको एनएसजी कमांडो के लिए, एनएसजी के लिए शूट करना पड़ेगा, तो अलग से एक फिल्म बनाते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आपका, आप लोगों ने तो कमाल किया है, जो आपने अलग अलग किस्म के लोगों के लिए हमारे शोज़ किए हैं। जयंत भाई, thank you Kaji, thank you so much, God bless you, thank you for doing this, and I'm very happy that today this show is happening, but beta aisi taali marte rehna mere liye hamesha, to bachpan se isko pata lag gaya ki main taali se hi baat karta hu, thank you so much, God bless you all, jai hind, thank you so much sir. Well, ladies and gentlemen, let's begin the most precious moment of this evening, for something that we all are here, the felicitation. NSG, as we all know, the NSG bravely guards our country border for our safety. Being a Mumbaikar, where it's the month of November, in next few days we all are again going to remember the darkest day of Mumbai history, 26 November 2008. We will remember the brave hearts who sacrificed their life to save our city. Thank you for always guarding us, so we can have a safe and secure time with our loved ones. This evening, we would like to thank you and felicitate you. To do the honor, I could request Mr. Anupam Kher sir once again to please join me. Mr. Avnish Suraj Barjatya sir, Mr. Ajit Kumar ji Barjatya, Mr. Vikash Agarwal, and Mr. Anil Kanya to please join me to do the honor. Mr. Jain, Mr. Ramesh ji, to please join me. Can we have a huge round of applause for them, please? Thank you once again for joining us, and with this, ladies and gentlemen, here we begin. I would now like to call Major Sagar, second in command, to please join us. Let's give a huge round of applause to him, please. Thank you so much for joining us this evening. Sorry, sir. Thank you so much. Next, I would like to call Assistant Commandant Vineet ji to please join us. Sorry, sir.
Akash ji to please join us. Let's give a huge round of applause to him, please. I'm greatly inspired in the presence of CSIF Jawans and NSG Commandos. Their bravery is unbelievably inspirational. Unchai in a very small way is also about bravery of people who are above 60, 65. But to felicitate them today is be thankful to these two wonderful people along with the Ajit Babu and Rajshri people. It's a great feeling to show the film to them and to be able to keep them going for the country. What they do is phenomenal, and this is a very small token of appreciation from our side to keep a special show for all of them. Sir, GMB bahut hi achhe tarike se organize kiya hai, kya kehna chahoge film dikhane ka, participation Rajshri has done. We are very thankful to all the people involved who have been instrumental in organizing this show very well, including PVR Juhu, my friend Jassi, he's always done, Jayanti Bhai, Vikas Ji, everybody. I think ye to hum to rini hai inke NSG ke aur CSFI ke, IF ke, hum rini hai unke liye, jo bhi hum karenge kami hai. और वो ऑर्गेनाइज हमें थोड़ा करना है, वो खुद ही कर लेते हैं अपना ऑर्गेनाइजेशन। बैक टू बैक फिल्में हिट जा रही है, आपकी ऊंचाई को बहुत पसंद कर रहे हैं, फैमिली के साथ लोग जा रहे, क्या कहना चाहोगे? मतलब कश्मीर फाइल हो, हर कोई फिल्म के बाद आप बैक टू बैक हिट दे रहे हो, अब मैं बड़ी मुश्किल से इस सवाल पर मेरे मुस्कुराहट जा नहीं रही है, निकल रही है। हाँ, कश्मीर फाइल्स के बाद कार्तिकेय 2 और उसके बाद ऊँचाई, और तीनों फिल्में जो हैं वो जिंदगी से जुड़ी हुई हैं, बैरियर को ब्रेक करती हैं, किसी फॉर्मूला पे नहीं है, इस वजह से और भी खुशी की बात है। एंड फॉर देम आज मेरी फिल्म जो इस साल की सालाना आमदन है वो 500 करोड़ हो गई है, तो मैं अजीत बाबू, मैंने आपको पता कि आज मैं 500 करोड़ का एक्टर हो गया हूँ, तो खुशी की बात है। बट दैट्स ऑल बिकॉज ऑफ द ऑडियंस, जो ऑडियंस चेंज हुई है 202 साल में, हमने जो पैंडमिक में हर अपनी ज़िंदगी से उलझा है, बट यही दया रहे हमेशा, अगले साल ऐसा नहीं होगा, मत उसका मतलब ये थोड़ा है कि ज़िंदगी रुक जाएगी, मैं फिर भी काम करता रहूँगा।
I'm very happy and very very thankful and humbled by the gesture of the world. मैं बहुत पढ़ता हूँ और ऊंचाई में तो हमको इतना प्यार मिल रहा है. मैंने बहुत फिल्में की हैं, ये मेरी 520वीं फिल्म है, मगर इतना प्यार मुझे एक्टिंग की तारीफ हुई है, डायरेक्शन की तारीफ हुई है, बट ओवरऑल फिल्म की जो तारीफ है, फिल्म के जो करेज की तारीफ है, जो सूरज बाबू चाहते थे जिस तरह की फिल्म बनाना, अनबिलीवेबल है फ्रॉम ऑल ओवर द वर्ल्ड. एंड आई रीड ऑल माई मैसेजेस, मेंशंस, एवरीथिंग. And it's phenomenal. From an 80-year-old girl to an 80-year-old man, it is relating to everybody. Unchai is the Unchai and a very high point of my career. So what will be the many more surprises for all the masses? कुछ भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है. अगर एक फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के क्लर्क का बेटा अपनी 520वीं फिल्म की बात कर सकता है तो कुछ भी हो सकता है. तो ये जो हमें ये फॉर्मूला जो है ना कि कुछ भी हो सकता है, वो हमेशा ज़िंदा रखना चाहिए. और फिल्में ऐसे ही, थिएटर में भीड़ आ रही है, लोग आ रहे हैं हंसते खेसते लोग, मैं कितने लोगों को देख रहा हूँ. अभी मैं आ रहा था तो पीछे जो गाड़ी लगवाता है वो कह रहा था कि किसी को कह रहा था, भैया जगह नहीं मिल रही है यहाँ पर पार्किंग की, फिल्म बहुत अच्छी है. तो ये इसका जो क्रेज़ है, दैट इज़ द मोस्ट अमेजिंग थिंग एंड वी आर थैंकफुल फॉर दैट. क्या कह रहे हो? जो अच्छी फिल्मों की जरूर चलेगी. ये थोड़ा मैं कौन होता हूँ जी बताने वाला, ये बस नमस्ते. अरे नमस्कार, मैं ये बहुत सेंसिटिव टॉपिक है, आई डोंट वांट टू टॉक अबाउट दिस टॉपिक एट अ फंक्शन विच इज सेलिब्रेटिंग द सक्सेस. इट्स अ वेरी sensitive subject, we should not be asking about this so flimsily. Thank you. Rajashree Productions, GM aur PVR ko is baat ke liye dhanyawad karna chahunga ki ek aise auspicious mauke par unhone hame bhi apna saathi banaya. CISF jaisa aapko pata hai hamare desh ki central armed police forces mein se ek hai. BSF, ITBP, SSB, CRPF, CISF सबके काम बटे हुए हैं. हम इस हिसाब से खुशकिस्मत हैं कि हम आपके बीच में, आपके शहर में हैं. हमारे दूसरे भाई अभी ऊंचाइयों पर लद्दाख में और लेह में भी बैठे हुए हैं. सो हमारे काम को रिकॉग्नाइज़ किया जा रहा है, ये हमारे लिए बड़े सम्मान की बात है. इस बात के लिए हम शुक्रिया कैसे कहें मुझे नहीं पता. दूसरी बात, जहाँ तक इस मूवी का सवाल है, हम सभी लोग इस मूवी के लिए बहुत एक्साइटेड हैं. ऊंचाई मुझे मालूम है बहुत ऊंची फिल्म बनने वाली है, साबित होने वाली है, और हम लोग इस फिल्म को आज विटनेस करेंगे. इस बात के लिए काफ़ी एक्साइटमेंट है. आपने कहा हमारे जवान, हमारी फैमिलीज़, इन सबको पीवीआर ने, जीएम ने और राजश्री ने इन्वाइट किया है, सबकी तरफ से मैं शुक्रिया कहता हूँ. ट्रेलर देखते ही सबसे पहला रिएक्शन आप सभी का क्या था? कि ये फिल्म होप के बारे में है, फ्रेंडशिप के बारे में, और इससे बड़ी बात कुछ हो नहीं सकती. आज इस दुनिया को अगर कोई चीज़ सबसे ज़्यादा चाहिए तो वो है होप. सर, आप लोग आए कि चाहे हम लोग सपोर्ट कर रहे हैं आज इस प्रोडक्शन, बहुत सारे 5-7 साल मतलब फ्लॉप हो रही है प्रोडक्शन, सपोर्ट मिला था राजश्री प्रोडक्शन को, तो पूरा सपोर्ट है. और इनकी पिक्चरें देखते हम बचपन से देखते आ रहे हैं, जैसा सर ने भी पहले कहा कि हमने बचपन होश से संभाला है तब से राजश्री प्रोडक्शन की पिक्चरें देख रही है. और ये पिक्चर भी सुपर हिट है और आने वाली पिक्चरें भी सुपर हिट होगी इनकी. जीएम कंपनी ने सर ऐसा बहुत सारे किरदार है अलग अलग, लेकिन सबसे ज़्यादा किसका किरदार देखने के लिए आप बहुत ज़्यादा एक्साइटेड? सबका, दुनिया जानती है. सर कंग्रेचुलेशन, ऊंचाई को बहुत प्यार मिल रहा है, हम लगातार रिव्यू कर रहे हैं, लोग बोल रहे हैं इतनी फ्रेंडशिप है, और ये सभी जो यंगस्टर है अपने फैमिली के साथ पूरी फिल्म देखने जा रहे हैं, क्या कहना चाहोगे? सबसे लव मिल रहा है प्यार ऑडियंस से और हाउसफुल चल रहा है हर जगह. इट हैज़ बीन अप्रिशिएटेड अ लॉट एंड द कलेक्शंस आर ऑल्सो मेंटेनिंग वेरी स्टेडी, सो वी आर हैप्पी अबाउट इट, हैप्पी विद इट.
जैसे कि हम देख सकते हैं कहीं ना कहीं फ्रेंडशिप दिखाई गई है, आप सभी के लिए बहुत अच्छी फ्रेंडशिप होगी जब भी आप आपके काम में होंगे, कुछ शेयर करना चाहेंगे आपके काम? देखिए, हम लोग ग्रुप में काम करने के आदी हैं। फोर्सेज जो है, फोर्सेज में एक इंडिविजुअल का कोई महत्व नहीं होता। फोर्सेज जो हैं वो यूनाइटेड ग्रुप या फोर्स के तौर पे काम करती हैं, तो उसमें तो दोस्ती होनी ही है, और वो दोस्ती लॉन्ग लास्टिंग, एवर लास्टिंग दोस्तियां होती हैं। हम लोग एक दूसरे के लिए जीते मरते हैं। और सर, आपने कहा कि सिर्फ जो टेक्नोलॉजी प्रोवाइड करना वेरी इंपॉर्टेंट, तो आजकल में जो टेक्नोलॉजी जो गवर्नमेंट प्रोवाइड कर रही है, क्या आप उससे संतुष्ट है? टेक्नोलॉजी क्या बेहतरीन हो रही है जो हमारी सिक्योरिटी, बिकॉज एयरपोर्ट और हर जगह सिक्योरिटी का वेरी इंपॉर्टेंट टूल, आप क्या कहना चाहोगे? दुनिया में कोई ऐसा देश नहीं है जिससे हम टेक्नोलॉजी के मामले में पीछे हैं। अगर हम लोग एविएशन सिक्योरिटी की बात करेंगे, तो एविएशन सिक्योरिटी में अगर कोई नई इजाद होती है तो अगले रोज़ आपको इंडिया में उसका ट्रायल चलता हुआ दिखाई देता है। हम बहुत जल्द मुंबई में भी बहुत सारी नई टेक्नोलॉजीज़ को इम्प्लीमेंट करेंगे। हमने बहुत सारे ट्रायल्स किए हैं, बॉडी स्कैनर का ट्रायल किया है, सीटी स्कैनर्स का ट्रायल किया है। अभी हम लोग डिजी यात्रा की तरफ चल रहे हैं, डिजिटल यात्रा, यानी कि पूरे ट्रैवल के दौरान कोई पेपर नहीं, कोई स्टैंपिंग नहीं, ये सारा कुछ आपका फेस कर रहा होगा। तो टेक्नोलॉजी बहुत ज़रूरी है, सिक्योरिटी के फील्ड में बेहद ज़रूरी, और हम लोग उसमें काफ़ी आगे चल रहे हैं। सो व्हाट यू वुड लाइक टू से, व्हाट विल बी द अपकमिंग न्यू प्रोजेक्ट्स फ्रॉम द राष्ट्रीय साइड? आवर नेक्स्ट फिल्म इज गोइंग टू बी डायरेक्टेड बाय अवनीश, ही विल टेल यू अबाउट। नहीं, तो ये जो अगली फिल्म आ रही है वो यंग रोमांटिक फिल्म होगी हमारी, और अभी शूटिंग उसकी शुरू हो जाएगी अभी, और अगले साल मिड ऑफ नेक्स्ट ईयर तक हमारी द स्टार कास्ट विल बी, वी विल हैव मिस्टर सनी देओल्स यंगर सन राजवीर, उनका भी डेब्यू होगा मेरे साथ, और पलोमा इज आर हीरोइन, शी इज़ द डॉटर ऑफ मिस पूनम ढिल्लो। तो वी आर वेरी एक्साइटेड फॉर दिस फिल्म, एंड ऊंचाई को जितना प्यार मिला है हमने उतनी मेहनत की, और उसी मेहनत से हम अगली फिल्म भी बनाएंगे और बनाते जाएंगे, क्योंकि सलमान सर के साथ थोड़ी तैयारी है फिल्म, हम आपके जिस तरह से आप लोग फिल्म करते हैं। सलमान सर के साथ तो फिल्म अभी मेरे फादर ही बनाएंगे, सूरज ही बनाएंगे। उसके जो जब प्रोजेक्ट रेडी होगा अनाउंस करने के लिए तो हम आपको ज़रूर बताएंगे, अभी कुछ बोल नहीं सकते, लेकिन ज़रूर प्लान तो है। फिल्म में काफ़ी कम बनती है और ओरिजिनल, जैसे कि ऊंचाइयाँ काफ़ी ओरिजिनल है, ऋषम टू माइट भी रीमेक फिल्म है, लोग पसंद करें, लेकिन ओरिजिनल फिल्म में आप लोग ज़्यादा बनाते हैं, तो ओरिजिनल फैमिली फिल्म कब हम ज़्यादा देख सकेंगे? जी देखिए, ऊंचाई भी एक तौर से आप देखें तो फैमिली का एक स्पेस, जो आजकल जो फ्रेंडशिप, फैमिली फ्रेंड्स तो आजकल फैमिली हो गए हैं, तो हमारी यही कोशिश जारी रहती है कि हम फैमिली के लिए अच्छी फिल्में बनाएं, होलसम एंटरटेनमेंट फैमिली फिल्म्स बनाएं, और बनाते रहेंगे क्योंकि ये हमारी स्पेशलिटी है, एंड विद एवरी जनरेशन वी ट्राई टू मेंटेन द सेम। वेल, लास्टली अ मैसेज टू द ऑल द मासेस हु गिव एन नंबर ऑफ लव्स टू द ऑलवेज फॉर द राष्ट्रीय प्रोडक्शन। क्या हु गिव ऑलवेज एन नंबर ऑफ लव टू द राष्ट्रीय प्रोडक्शन, व्हाट विल बी द मैसेज टू द मासेस? जस्ट कंटिन्यू विद द सेम लव एंड अफेक्शन which you have given us so far, in future also. We have just completed 75 years of the Rashtri organization, so because it was started in 1947 by my father. Jayanti sir, kya kehna chahenge ka jo aapne yahan pe special screening raha, kya kehna chahenge? Rashtri ki ye picture jo hai na, hum ek baar Suraj ji se milne gaye the, itna acha aura laga, so we are very small part of this movie, but the appreciation that movie has got in last 10 days, I think is unimaginable. We have seen a lot of elders coming, a lot of grandparents coming with the children are getting the parents out. I think this is one of its kind movie, and it will be a legendary movie for every one of us. जैसा कि ये फिल्म फ्रेंडशिप पे, तो कहीं लगता है कि जयंती सर और सूरज सर में बहुत फ्रेंडशिप ज़्यादा। राइशी इज बीन अवर यू नो लाइक दे आर लाइक ए टेम्पल फॉर एनीबडी ऑफ अस हियर, बिकॉज द वे दैट वी लर्न लॉट ऑफ रेस्पेक्ट फ्रॉम दिस पीपल, आई थिंक डिफरेंट ऑरा ऑफ
राजेश जी एम राशि टेलीविजन शो की कोई तैयारी है? टेलीविजन शो भी आपका प्रोडक्शन बहुत अच्छी तरह से करता है, आप कोई आने वाले दिनों में? वी आर प्लानिंग टेलीविजन शो एज वेल एज वेब सीरीज आल्सो. We are part of this movie, a little bit like a media partners, but when अगर हमें अपॉर्चुनिटी मिली विल बी सो प्रिविलेज टू बी पार्ट ऑफ एनी ऑफ देयर मूवीज. थैंक यू. ऊंचाई को इतना ऊंचाई मिल रही है, क्या कहना चाहेंगे और कहां तक ऊंचाई पहुंचे? द नेम इटसेल्फ इज ऊंचाई, तो ये अपने बॉलीवुड की सबसे बड़ी अच्छी पिक्चर मानी जाएगी, जिसमें परिवार, उनके बच्चे, एल्डर सब आ रहे हैं, तो ऐसी फिल्म कभी आई नहीं है और इट विल टेक इट्स ओन ऊंचाई. थैंक यू. थैंक यू सर. थैंक यू.